वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वंस अगेन इन माय यूट्यूब चैनल, दिस इज डॉक्टर राहुल मिश्रा। वंस अगेन आई वेलकम यू ऑल, होप यू ऑल आर डूइंग वेल, स्टे होम स्टे सेफ गाइस। सो इफ यू फाउंड माय वीडियोस यूजफुल फॉर योर करिकुलम देन प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। बाय डूइंग सो यू विल बी गेटिंग माय लेटेस्ट अपडेट्स एज एंड व्हेन आई अपलोड एनी वीडियो। ओके, सो प्रेजेंटली आई एम वर्किंग ऑन द लेक्चर सीरीज ऑफ मशीन टूल टेक्नोलॉजी। I have uploaded some videos on this series on the continuation of that machine tool technology, that is basic mechanics of basic machining operation, that part we are dealing with presently. Okay, so on context of that part we will study today about the chip thickness ratio. Okay, yesterday we have studied about the two types of thickness, that is one is T1 which is called the uncut chip thickness and another is T2 which is called the chip thickness. Okay, so when I explained there, I said that both the thickness are different. So we will study that why this is so, why T2 is greater than T1, okay, why T1 is less than T2, all these things we will study today. So first of all, let us start with the topic, that is chip thickness ratio. We call it chip thickness ratio or cutting ratio. Okay, so this is R. As I already said that from now onwards, this diagram will be useful for you in each and every part of machining. Okay, this diagram is common for every type of machining operation. So we are drawing this pictorial view. Okay, this is the workpiece. From here, from this portion, the tool moved to this portion. So this much part is machined, which is called as deformed surface or machined surface. I have already mentioned all those things. If you have not watched my previous videos, please do so, then only watch this video. Okay, and this much part is not machined yet, it is yet to be machined, that's why it is known as undeformed surface. Okay, this is the cutting tool, this is the workpiece, this much portion which is machined, that part removed out in the form of chip which is mentioned over here. Okay, so this much portion which is not cut yet, this is uncut chip thickness, and this portion which is cut, so if we draw a perpendicular from the tool surface, so that much of thickness of chip is called chip thickness. So I have drawn this diagram, this distance is called T1 and this distance is called T2. This is uncut chip thickness, this is chip thickness, this we can also called as depth of cut, this we can also called as depth of cut. Okay, because your tool has been inserted up to this much of depth, isn't it? So this we can also called as depth of cut. So this is T1 and T2. So the chip thickness ratio is nothing but the relation between T1 and T2. How we define chip thickness ratio? R is equal to T1 by T2. That is uncut chip thickness upon chip thickness. So there, we know that the tool materials are basically of two types, that is of ductile material and brittle material. So for ductile material, T2 will always be greater than T1. Means the chip thickness will always be greater than uncut chip thickness. Why this is so, we will discuss. So this is the condition. Okay, T2 will always be greater than T1. So if we are in this formula, T2 is greater than T1, then it means the chip thickness ratio will always be less than 1. Isn't it? And one more thing, if we reciprocate the chip thickness ratio, then we can call it chip reduction ratio or chip compression ratio. Chip reduction ratio or chip compression ratio, and we denote it by chi. Okay, and chi is nothing but the reciprocal of chip thickness ratio, it is 1 by r. So it will be T2 by T1, and since T2 is greater than T1 for ductile materials, therefore the chi will always be greater than 1. Chip thickness ratio will always be less than 1, and chip compression ratio will always be greater than 1. This is the case of ductile material, this is the case of ductile material. But for brittle material, the case is different. Here T2 and T1 are nearly equal. Okay? T2 will be nearly equal to T1. So we can say that the chip thickness ratio, if T1 is equal to T2, then chip thickness ratio will be nearly equal to 1. And if chip thickness ratio is 1, then definitely the chip compression ratio will also be nearly equal to 1. So for brittle materials, the R and chi both are nearly equal to 1. Okay? Accurately it is not equal to 1, but nearly equal to 1. So this is the condition of chip thickness ratio and chip compression ratio, R and chi, nothing but T1 by T2. Okay, now we will get into the detail part, that why this is so, why for ductile materials T2 is greater than T1 and for brittle materials T2 is equal to T1, we will discuss.
Okay, so for ductile materials, there are two theories. Why I am writing the question, why T2 is greater than T1 for ductile material. For ductile material, why T2 is greater than T1 for ductile materials. So there are two theories. First theory is that due to thermal expansion, this is the one reason. Okay, due to thermal expansion, this is one reason, because we all know that the metal elongate as the temperature increases. You all know that. That's why, because in the railway track, the portion where the two tracks are joined, at that particular portion we are giving certain amount of gap. This is because of thermal expansion. जैसा गर्मी बढ़ेगा थोड़ा थोड़ा expand होता है, लेकिन वो expansion बहुत ही कम होता है. आप देखोगे वो joint बहुत ज्यादा दूर नहीं रहता, बहुत थोड़ा सा gap रहता है उसमें. तो वो thermal expansion का जो rate होता है बहुत कम होता है. वो चीज यहाँ भी valid होगा. क्यों? क्योंकि chip जो है वो निकल रहा है, tool यहाँ घुस रहा है, तो tool जब घुसेगा और यहाँ पे क्या होगा, temperature raise होगा. चिप ऊपर जा रहा है, इस सरफेस पे रगड़ता हुआ ऊपर जा रहा है, तो बिकॉज ऑफ दिस चिप और टूल का जो इंटरफेस होगा वहां फ्रिक्शन डेवलप होगा, और ये फ्रिक्शन के कारण क्या होगा, टेम्परेचर रेज हो जाएगा. वैसे ही टूल आपके वर्कपीस को काटते हुए आ रहा है, तो टूल का और मेटल का जो कॉन्टैक्ट है, वर्कपीस का जो कॉन्टैक्ट है, उसके कारण वहां भी फ्रिक्शन जनरेट होगा, वहां भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा. तो ये टेम्परेचर बढ़ने के कारण क्या होगा, इस पर्टिकुलर पोर्शन में टेम्परेचर बढ़ जाएगा, इस पर्टिकुलर पोर्शन में टेम्परेचर बढ़ जाएगा. तो ये सब के कारण क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ने के कारण ये जो चिप है ये हल्का सा इलोंगेट हो जाएगा. ये जो चिप है ये हल्का सा इलोंगेट हो जाएगा बिकॉज ऑफ दिस टेम्परेचर इन बोथ दिस रीजंस. बिकॉज ऑफ द टेम्परेचर इंक्रीज ड्यू टू फ्रिक्शन इन बोथ दिस रीजन, द टेम्परेचर द थिकनेस विल स्लाइटली इंक्रीज ऑफ द चिप, बट दिस इंक्रीमेंट इज वेरी लेस. इट इज सेड दैट हियर द T2 इज ग्रेटर देन T1. इट इज सेड दैट नियरली T2 विल बी इक्वल टू 2 times T1. T2 will be equal to 2 times T1. Double हो जाता है. जो chip thickness होता है वो uncut chip thickness के double हो जाता है, इतना बढ़ जाता है. लेकिन यहाँ से आपने को वो देखने नहीं मिलेगा. ये ठीक है, बता रहा है कि आपका इसके कारण expansion हो रहा है, लेकिन just double नहीं हो जाएगा. और बहुत minute रहता है. जैसे आप अगर एक steel bar लेंगे, आप यहाँ से इसको heat कर रहे हैं, ठीक है? ये एक steel bar है. इसको आप हीट कर रहे हैं, स्टील का जो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपांशन होता है वो जनरली कितना होता है, 12 × 10⁻⁶ ये होता है पर डिग्री सेंटीग्रेड. और हमको सबको फॉर्मूला पता है क्या होता है, डेल्टा का फॉर्मूला. क्या होता है, सब मास पढ़ चुके हो, अल्फा डेल्टा टी इंटू एल. अपन मान लेते हैं पहले जो टेम्परेचर था वो कितना रहा होगा, 30, और टेम्परेचर बढ़ाने के बाद, गर्म करने के बाद वो बढ़ गया होगा कितना, 130. ये अपन मान लेते हैं. और जो स्टील का बार है इसका लेंथ अपन मान लेते हैं 1000 mm. तो क्या है कि आप देखिए डेल्टा टी क्या होगा, T2 - T1, तो 130 - 30 मतलब 100. अल्फा आपको दिया हुआ है, लेंथ है 1000. तो यहां पे अपन देखेंगे कि डेल्टा टी एच वैल्यू है वो मात्र 1.2 mm आ रहा है. तो आप देखिए जो थर्मल एक्सपांशन हुआ, उससे क्या हुआ, 1000 mm का जो रॉड था वो मात्र बढ़ के 1001.2 mm. 1000 mm का जो रॉड था आपका वो बढ़ के कितना हो गया, 1001.2 mm, मात्र 1.2 mm बढ़ा. लेकिन यहाँ क्या बोल रहा है, डबल होना चाहिए. मतलब ये 1000 mm का बार अगर 2000 mm हो जाता तो मैं ये बोलता कि दिस एक्सपांशन इज बिकॉज ऑफ थर्मल एक्सपांशन. लेकिन आप यहाँ देख रहे हैं ये परसेंटेज कितना कम है, ठीक. तो ये मतलब दिस इज नॉट द रीजन थर्मल एक्सपांशन, दो इट इज एग्जिस्टिंग, दिस इज अ जेन्युइन रीजन. बिकॉज ऑफ थर्मल एक्सपांशन चिप इंक्रीजेस इन द थिकनेस, बट दिस इज नॉट 100% द रीजन बिकॉज ऑफ विच द चिप इज एक्सपांडिंग, नॉट ओनली बिकॉज ऑफ दिस रीजन. देन व्हाट, सम अदर रीजन मस्ट बी देयर, सो आई एम नाउ रविंग दिस मच पोर्शन. आई थिंक यू अंडरस्टैंड दिस ड्यू टू थर्मल एक्सपांशन. ओके, बट बिकॉज ऑफ दिस थर्मल एक्सपांशन नॉट of the order of double, just the chip thickness will be increased. Though it is increasing. Okay. Now the next reason and the main important reason. What is it? I am just explaining. The second reason is the important reason, which is
the merchant's theory. Merchant has given the actual reason. So merchant says that as the material deforms plastically, the shear deformation, we all know that in this machining operation, the reason of failure is shear. Because of shear, the chip removes from the shear plane. So we all know that the reason of failure is shear deformation. And definitely it is the plastic deformation. Otherwise, when we remove the tool, the chip will again come back to the workpiece and the workpiece will become as it is previously. So this is not the case, that's why it is not the elastic deformation. This deformation is permanent, that is why we are calling it plastic deformation. And to be more specific, it is shear deformation, isn't it? So shear deformation ho raha hai, merchant ne bataya, aur merchant ne bataya ki taash ki patto ki tarah wo slide karke nikal raha hai, jo maine aapko pichle video mein bataya hai. If you have not watched my video, I am again and again telling that go watch all the videos first which I have uploaded, then only watch this video, okay? So merchant said that just like the cards, playing cards, when we put the load on the top of the playing card, then it will slide like this, layer by layer, each layer is moving respective to the other layer, okay? So likewise, merchant said because of this plastic deformation, this is the reason. So what is the reason? See this diagram carefully, okay? Now see this diagram. For ductile materials, this is the again the workpiece, this is tool, this is chip. Okay, now see, this is the deformation zone, this is the shear deformation zone, okay, this is the shear deformation zone, and what is going on in this zone, see, each layer is moving simultaneously to the other layer. So this is the shear zone presently. When the tool impinges on this particular part, it will create upward force, that is shear force, in this direction. So this plane tries to move upward. This plane tends to move upward in this direction, and the plane adjacent to this plane will cause a reaction in the opposite direction likewise. So it will protect, it will resist this plane to move upward. This plane will resist this plane to move upward. This plane is moving upward, and this plane tends to move downward. So this plane is resisting this particular plane to move upward, isn't it? So because of it, what happens? This is ductile material. We all know that each particle is made up of atoms and small particles, isn't it? So each particle consists of atoms. So these particular atoms are having bonding between each other, isn't it? The particles of this zone and the particles of this zone, both are having bonding between each other. And we all know that this is a ductile material. Ductile material is good in tension. So it means if we are creating tensile load on a particular ductile material, then the bonds of that ductile material will elongate. Since the bonding strength is more, tensile strength is more, that's why the bond will elongate up to the ultimate tensile strength. Then it will get fail because of shear. तो क्या होगा, ध्यान से समझिए. तो यही फिनोमेना यहाँ काम कर रहा है, क्योंकि डक्टाइल मटेरियल है तो बॉन्ड्स के बीच में जो स्ट्रेंथ होगा वो बड़ा होगा. तो अगर आप टेंसाइल लोड लगाओगे तो बॉन्ड खिंचाएगा, टूटेगा नहीं, खिंचाते जाएगा. तो खिंचते जाएगा अप टू अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ. फिर क्या होगा, जब अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ पहुंच जाएगा, जितना उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ है, उसके बाद क्या होगा, वो टूट जाएगा, तो फिर नीचे गिरेगा और चिप बन के आगे बढ़ जाएगा. फिर उसके बाजू वाला प्लेन आगे आ जाएगा, वो शियर प्लेन बन जाएगा. तो ये मैकेनिज्म हो रहा है. तो इसको अगर मैं जूम करके देखूं, यहाँ पे देखिए, ये जो शियर जोन है, ये वाला प्लेन शियर प्लेन और उसके बाजू वाले प्लेन, इसको मैं यहाँ जूम करके बनाया हूं. तो देखिए, मैं मानता हूं कि ये शियर प्लेन ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, ये एरो ऊपर है, और उसके बाजू वाला प्लेन क्या कर रहा है, उसमें रिएक्शन लगा रहा है नीचे की तरफ, तो नीचे बना दिया. और इनमें कुछ पार्टिकल्स है, इस जोन में पार्टिकल है, इस जोन में पार्टिकल है, और ये दोनों पार्टिकल के बीच में क्या है, बॉन्डिंग है. देखिए, दिख रहा है आपको? तो जैसा ये इधर खींच रहा है, इसको नीचे खींच रहा है, तो इसमें खिंचाव आ रहा है, टेंसाइल लोड आ रहा है, ऐसा ये टेंसाइल लोड आ रहा है. अब बिकॉज ऑफ टेंसाइल लोड ये टूटेगा नहीं, ये इलोंगेट होता जाएगा बॉन्ड. ये बॉन्ड क्या करेगा, इलोंगेट होता जाएगा. तो पर्टिकुलरली क्या हो रहा है, इसका थिकनेस बढ़ जाएगा. ये खिंचाएगा, ऑब्वियस बात है, तो जितना खिंचाएगा उतना ये चौड़ा हो जाएगा, और यही पर्टिकुलर पार्ट जो खिंचा रहा है वो चिप बन के निकल रहा है. तो डेफिनेटली जो खिंचा गया वो चिप बना, तो चिप का थिकनेस बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा. इसलिए टी टू की वैल्यू बढ़ गई टी वन से, डबल हो गई जस्ट. क्लियर, ये फिनोमिना है टी टू के टी वन से बड़ा होने का डक्टाइल मटेरियल के लिए. ठीक, और ब्रिटल मटेरियल के लिए बराबर क्यों हो रहा है भाई, अब देखते हैं. देखिए, ब्रिटल मटेरियल डायग्राम यहां बनाया हूं. हमको पता है कि क्या होता है, ब्रिटल मटेरियल में छोटे छोटे वॉइड्स रहते हैं, जिसको हम लोग माइक्रो वॉइड्स बोलते हैं या क्रैक्स बोलते हैं.
और जैसे हमको पता है कि brittle material क्या है, किसमें weak होता है, compressed tensile load में weak होता है brittle material. तो tensile load जैसे मैं लगा दिया, देखिए इस तरफ P लगाया हूँ, इस तरफ P लगाया हूँ, देख के समझ में आ रहा होगा tensile load. तो यही tensile load लग रहा है ना यहाँ भी, इधर उधर खिंचा रहा है. तो ये वाला phenomenon जब यहाँ आ जाएगा तो ये void जो है क्या बड़ा होता जाएगा और टूट जाएगा. इसको मैं क्रैक प्रोपोगेशन भी बोलता हूँ, क्लियर. तो ये टूट जाएगा, तो इसके कारण से क्या होगा, देखिए यहाँ पे ये टूट भी नहीं रहा, खिंचा रहा था. इसी कारण मेरे जो चिप बन रहा था क्या बन रहा था, कंटिन्यूअस चिप बन रहा था. लेकिन यहाँ पे क्या हो जा रहा है, जैसे टेंसाइल लोड लग रहा है ये टूट जा रहा है. तो टूट जा रहा है तो कंटिन्यूअस चिप नहीं बन रहा, कैसा चिप बन रहा है, डिसकंटिन्यूअस चिप, ये मुड़ मुड़ के बन जा रहा है. तो इस केस में क्या हो रहा है, उसको खिंचाने का समय नहीं मिल रहा है. ये वॉइड जैसे आप टेंसाइल लोड लगाया ये फट से क्रैक प्रोपोगेट हुआ, टूट गया. तो खींचने का समय नहीं मिला, टेंसाइल लोड झेल नहीं पाया, तो इलोंगेट नहीं हो पाया. इलोंगेट नहीं हो पाया तो डेफिनेटली अगर ये पोर्शन इलोंगेट नहीं हो रहा है तो इसका थिकनेस कैसे बढ़ेगा. तो इसलिए नियरली अपन बोलते हैं T2 इज इक्वल टू T1, नियरली इक्वल, क्लियर है. ये रीजन है आपके बॉन्ड के इलोंगेट होने का फॉर डक्टाइल मटेरियल एंड फॉर ब्रिटल मटेरियल नहीं होने का. मेरे ख्याल से मैं इसको समझा पाया आप लोगों को, क्लियर. तो ऐसा अपने को कॉन्सेप्ट को बनाना है. तो ये कॉन्सेप्ट देखिए आप यहां नोट कर लीजिए, ऐसा कॉन्सेप्ट हमको बनाना है, क्लियर. तो हमने दो केस देखा आज, कटिंग चिप थिकनेस रेशो का या कटिंग रेशो का. तो कटिंग रेशो जो होता है डक्टाइल मटेरियल के लिए लेस देन 1 होता है, क्यों, क्योंकि T2 T1 से बड़ा होता है. अब T2 T1 से बड़ा क्यों होता है, दो रीजन है मैंने बताया, एक ड्यू टू थर्मल एक्सपेंशन. तो थर्मल एक्सपेंशन उतना इफेक्टिव नहीं है कि जस्ट डबल कर दे. T2 T1 से कितना बड़ा होता है, डबल होता है जस्ट. लेकिन थर्मल एक्सपेंशन मैंने अभी आपको कैलकुलेट करके बताया एग्जांपल लेके कि बहुत छोटा होता है, 1000 mm के बार में 1 mm बढ़ता है थर्मल एक्सपेंशन के कारण. अगर वो 2000 बढ़ता तो मैं बोल सकता था थर्मल एक्सपेंशन के कारण हो रहा है, लेकिन 1000 mm का बार थर्मल एक्सपेंशन के कारण नियरली 1 mm बढ़ता है बस, तो नेग्लिजिबल के बराबर है. तो थर्मल एक्सपेंशन का इज द मेन, नॉट द मेन रीजन. मेन रीजन मर्चेंट ने दिया कि क्या होता है डक्टाइल मटेरियल में, एक तो हमको पता है कि प्लास्टिक डिफॉर्मेशन जो है, शियर डिफॉर्मेशन जो है, तो उसमें शियर प्लेन में प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि बॉन्ड्स जो है डक्टाइल मटेरियल है तो उसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होता है, तो मतलब बॉन्ड जो है इलोंगेट होता रहेगा, टूटेगा नहीं जल्दी, दो पार्टिकल के बीच का बॉन्ड, तभी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज्यादा होगा उसका. तो खींचते जा रहा है, बॉन्ड का लेंथ बढ़ता जा रहा है. अब बॉन्ड का लेंथ बढ़ता जा रहा है तो डेफिनेटली आपके चिप का थिकनेस बढ़ता जाएगा. तो ये रीजन है डक्टाइल मटेरियल के लिए चिप थिकनेस का अनकट चिप थिकनेस से बड़ा होता है. लेकिन ब्रिटल मटेरियल में ऐसा नहीं होता. ब्रिटल मटेरियल में जो वॉइड्स होता है उसमें अगर आपने टेंसाइल लोड लगा दिया तो वॉइड फटाफट बढ़ता जाएगा और क्रैक प्रोपोगेट होकर टूट जाएगा. तो इसके कारण से क्या होता है, कंटिन्यूस चिप नहीं बनता, डिसकंटिन्यूस चिप बनता है, थोड़ा थोड़ा चिप बनकर टूटता रहता है. तो इसके कारण से क्या होता है, उसको इलोंगेट होने का समय नहीं मिलता वो मटेरियल को, ठीक. तो इसके कारण से वहां पे चिप थिकनेस और अनकट चिप थिकनेस का वैल्यू नियरली इक्वल रहता है. तो ये रीजन है ब्रिटल मटेरियल और डक्टाइल मटेरियल के चिप थिकनेस रेशियो का, ठीक, क्लियर. अब इसको नोट कर लिया अपन, तो इसको मिटा रहा हूं मैं, आगे अपन पढ़ेंगे इसका डेरिवेशन, चिप थिकनेस रेशियो का डेरिवेशन पढ़ना है, ठीक है. तो इसको मैं रब कर रहा हूं,
ठीक, अब देखिए अब ध्यान से देखिए। तो ये मैंने देखो ये डायग्राम यहां बना चुका है, ये पहले अपन बना लिया था, इसको T1 बोलते हैं, इसको T2 बोलते हैं। ये जो रेफरेंस प्लेन है वर्टिकल वाला, इस रेफरेंस प्लेन से जो कटिंग टूल का रेक सरफेस एंगल बनाता है उसको अल्फा बोलता हूँ, ये क्लियरेंस सरफेस से जो मशीन सरफेस एंगल बनाता है उसको गामा बोलता हूँ, क्लियरेंस एंगल, और ये जो शियर प्लेन एंगल बना रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ उसको मैं फाई बोलता हूँ, शियर एंगल। ये सब अपन ने नॉमेनक्लेचर पिछले वीडियो में कर चुके हैं। तो अब ये अल्फा फाई और गामा अपन ने कर लिया। अब क्या है, देखो ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है, ये इतना पोर्शन को मैंने देखिए सर्कल किया हुआ है, इसको जूम करके यहां बना दिया, ये ट्रायंगल ए बी सी डी, ये दिख रहा है आपको ट्रायंगल, ये ट्रायंगल को बेसिकली मैंने जूम करके यहां बनाया है, ए बी सी डी देखिए। तो ये शियर प्लेन का इधर वाला जो थिकनेस है अनकट चिप थिकनेस T1 है, और ये चिप थिकनेस है T2, और ये शियर प्लेन जो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल बना रहा है फाई, ये जो आपका बना है ये बेसिकली क्या है, ये वाला ये टूल का रेक सरफेस ही तो है, तो ये रेक सरफेस है, इससे क्या बोलते हैं जो एंगल बनाएगा वर्टिकल रेफरेंस प्लेन से वो अल्फा होगा, ये फाई होगा। अब देखिए ये 90 है, ये फाई है, ये 90 है, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, 90 माइनस फाई, वो लिख दिया है। अब ये ट्रायंगल बी सी डी को अगर मैं देखूं, तो इसको मैं मान लीजिए एंगल बी को मैंने एक्स मान लिया, एंगल सी बी डी को मैं एक्स मान लिया, ठीक है। तो मैं अगर ये बी सी डी ट्रायंगल की बात करूं, तो सारे एंगल का सम 180 डिग्री के बराबर होता है, ये पता है अपन को। तो यहां मैं लिख सकता हूं एक्स प्लस 90 माइनस फाइव प्लस अल्फा प्लस 90, ये 90 इज इक्वल टू 180, ये लिख सकते हैं अपन। तो यहां से देखिए 90 प्लस 90 180 हो गया, और ये 180 कैंसिल हो गया, तो x की वैल्यू क्या आ गई, 5 माइनस अल्फा, x की वैल्यू कितनी आ गई, 5 माइनस अल्फा। तो यहां मैं x इज इक्वल टू 5 माइनस अल्फा लिख सकता हूं, क्लियर, ये एंगल आ गया मेरे पास। अब मेरे पास देखिए दो ट्रायंगल है, डी ए बी और ट्रायंगल डी बी सी, दो ट्रायंगल, ठीक है। तो मैं लिखता हूं इन ट्रायंगल डी ए बी, ट्रायंगल डी ए बी में अगर मैं लगाऊं साइन फाई लगाऊं ट्रायंगल डी ए बी में, तो क्या हो जाएगा, साइन फाई इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो साइन फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, T1 अपॉन बी डी हो गया यहां से। तो यहां से मैं बी डी बराबर क्या लिख सकता हूं, T1 अपॉन साइन फाइव लिख सकता हूं। सिमिलरली इन ट्रायंगल डी बी सी, यहां अगर मैं लगाऊं साइन, सॉरी कॉस लगाना पड़ेगा, तो यहां अगर मैं लगाऊं कॉस 5 माइनस अल्फा, ध्यान दीजिए ये वाला ट्रायंगल, अब ये ट्रायंगल है ठीक, ये वाला एंगल ले रहा हूं कॉस 5 माइनस अल्फा, तो कॉस 5 माइनस अल्फा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो बेस क्या है, T2 अपॉन BD, तो यहां से BD की वैल्यू क्या हो जाएगी, T2 अपॉन cos 5 माइनस अल्फा, ये हो जाएगा BD की वैल्यू, T2 अपॉन cos 5 माइनस अल्फा हो जाएगा। अब देखिए ये दोनों जो इक्वेशन है, ये दोनों में इक्वेट कर सकता हूं, क्योंकि दोनों BD है, तो मैं अगर दोनों को इक्वेट करता हूं तो क्या हो जाएगा, T1 अपॉन साइन फाइव इज इक्वल टू T2 अपॉन कॉस 5 माइनस अल्फा। तो यहां से मैं लिख सकता हूं R बराबर T1 अपॉन T2, ये होता है R इज इक्वल टू क्या होता है, T1 बाई T2 होता है, जब T1 बाई T2 अगर करूंगा तो क्या आ गया यहां से मेरा, साइन फाइव अपॉन कॉस 5 माइनस अल्फा, क्लियर, ये मेरी R की वैल्यू आ गई, ये मेरे R की एक वैल्यू आ गई, R बराबर क्या है, sin 5 अपॉन cos 5 माइनस अल्फा, ठीक है, sin 5 अपॉन cos 5 माइनस अल्फा। अब क्या है देखिए, इसको अगर थोड़ा मॉडिफाई करना चाहूं, क्यों, क्योंकि देखिए आप phi और अल्फा एक साथ, क्वेश्चन में आपको या तो phi निकालने बोलेगा या अल्फा निकालने बोलेगा, दोनों आप एक साथ रख दोगे तो प्रॉब्लम है, तो अपने को क्या करना है, phi को अल्फा से अलग करना है। तो देखिए यहां तक समझ गए होंगे, मैं इसको मिटा रहा हूं, यहां तक क्लियर है, ये आ गया अपना इक्वेशन। अब इसके आगे देखिए क्या करना है, इसको मैं मिटा रहा हूं, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, ठीक। तो मेरा वैल्यू क्या आया था, आर बराबर साइन फाइव अपॉन कॉस फाइव माइनस अल्फा, ये आया था, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, 1 अपॉन आर इज इक्वल टू कॉस 5 माइनस अल्फा अपॉन साइन 5,
अब यहां पे मैं अगर cos a minus b का फॉर्मूला लगा दूं तो क्या होता है, cos a minus b इक्वल टू क्या होता है, cos a cos b plus sin a sin b, तो cos phi cos alpha plus sin phi sin alpha upon sin phi, ये हो गया। तो यहां से मेरी 1 by r की वैल्यू क्या आ गई, देखिए अब अगर मैं sin phi को डिवाइड कर दूं दोनों से तो क्या हो जाएगा, cos upon sin cot phi cos alpha plus ये sin phi कैंसिल हो जाएगा तो यहां sin alpha हो जाएगा। तो यहां से मैं अगर इसको ऐसा लिख दूं 1 by r minus sin alpha is equal to cot phi cos alpha, ठीक। अब अगर LCM ले लूं तो क्या हो जाएगा, 1 minus r sin alpha upon r is equal to cot phi cos alpha, ये वैल्यू आ गया। अब मैं यहां से cos alpha को नीचे ले आऊं तो क्या हो जाएगा, 1 minus r sin alpha upon r cos alpha is equal to cot phi, ये हो गया। cot phi को मैं क्या लिख सकता हूं, 1 upon tan phi लिख सकता हूं। तो यहां से मेरे को tan phi का वैल्यू मिल जाएगा r cos alpha upon 1 minus r sin alpha, ये आपका फॉर्मूला हो गया। देखिए अब यहां पे अल्फा अलग हो गया, phi अलग हो गया, ठीक है। तो यहां से आपको अगर शियर एंगल phi निकालने बोलेगा तो आप इजीली निकाल सकते हो, शियर एंगल phi अगर निकालने बोलेगा, ठीक है। आप tan phi निकालो, tan इनवर्स कर दो इसका, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो r cos alpha upon 1 minus r sin alpha, अब देखना एक चीज, ये बहुत ध्यान देना इस चीज का, यही गलती होता है न्यूमेरिकल में, इससे आप न्यूमेरिकल बनाओगे इस फॉर्मूले से, गलती क्या होता है देखिए ध्यान से। आप अगर ऊपर लगा दिए तो आपको पता है शियर एंगल इस साइड है tan phi, ये क्लियर है, यहां कोई डाउट नहीं। प्रॉब्लम होता है cos और sin, आप अगर ऊपर r sin alpha upon 1 minus r cos alpha कर दिए तो पूरा गुड़गोबर हो जाएगा, पूरा गलत हो जाएगा। तो कैसे करना है इसको, इसको कैसे याद रखना है, देखिए ध्यान से, r cos alpha ऊपर आएगा, r sin alpha नीचे आएगा, ये कैसे अपन ध्यान देंगे। अगर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चलूं, अगर मैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चलूं तो a b c, पहले c आ रहा है बाद में s आ रहा है ना। आप अगर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चलोगे तो a b c d e f ऐसे करते करते जाओगे तो पहले c आ रहा है बाद में s आ रहा है, जो पहले आ रहा है उसको ऊपर रखना है, तो इसलिए r cos alpha upon 1 minus r sin alpha, ठीक है। तो जो पहले आएगा उसको ऊपर रखना है, क्लियर। तो आज अपन ने ये जो देखा वीडियो में आपको समझ में आ रहा है मेरे ख्याल से, ठीक। अब अपन ने चिप थिकनेस रेशियो को देख लिया, ठीक है ना, कि क्या होता है चिप थिकनेस रेशियो। चिप थिकनेस रेशियो डक्टाइल मटेरियल के लिए T2 T1 से बड़ा क्यों होता है, ब्रिटल मटेरियल में दोनों बराबर क्यों होता है, ये सब अपन ने एक्सप्लेन कर लिया और चिप थिकनेस रेशियो का डेरिवेशन भी देख लिया, ठीक है। tan phi बराबर r cos alpha upon 1 minus r sin alpha, क्लियर। तो यहां तक ध्यान से पढ़िए इस वीडियो को, ठीक है गाइस, थैंक यू। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है then please do like, share and subscribe my channel, please guys, okay, thank you, jai hind, jai bharat।